A very good afternoon to one and all present here. I'm truly delighted to welcome all of you to yet another enriching experience under the LEAD series. I'm glad more so as Asian Education Group has left no stone unturned even during this pandemic to constantly provide a platform of learning to their students. LEAD, Leadership and Entrepreneurship Aspiration Development Program, as you all know, is an initiative to help young students make their journey towards entrepreneurship, leadership and innovation a smooth one. Therefore, we invite reputed members from the industry to give all of you an insight about the skills industry demands in this competitive time. The most interesting element today is the theme of the webinar, Leadership in Complex Situations. On this note, I feel very honored to welcome our guest for the webinar, Mr. Anil Bhasin, President, Havells India Limited. Mr. Bhasin has served the FMEG sector of the Indian economy for over 3 decades now. You all will be amazed to know that he has served as a president in over 10,000 crore super brand Havells India, which is the fastest growing Indian MNC. Havells India Limited is a fast-moving electrical goods company with an extremely strong global presence, backed up with a strong philosophy of Make in India, extensive distribution network, and global class quality. Since his joining, Mr. Bhasin has believed in setting goals and rigorously moving on to the next level. Mr. Bhasin has been a recipient of various prestigious awards like Lifetime Achievement Award by Amity University, Marketing Role Model Award by Top Rankers, Entrepreneurial Excellence Award of the Year by Electronics Maker, to name a few. Sir holds a staunch belief in strengthening his team of professionals through trust and belief. His journey can truly be realized by understanding different shades and hues of marketing and the art of motivational speaking blended with a perfect PR. Being a motivational speaker, he understands that the positivity gives the power to swim upstream and rewrite one's own scripts. We welcome you, sir. That's me at the end of my talk, so I will now hand over to my esteemed guest who will enlighten us with your valuable experience and thoughts. All yours, sir. Thank you, Garima, for the very wonderful words. वो कहते हैं अंगूर पिघलता है तो शराब हो जाती है, चिंगारी भड़कती है तो आफताब हो जाती है. जब सुनते हैं एशिया में एशियन बिजनेस स्कूल का नाम तो हमारी छाती फूल के बाग बाग हो जाती है. I think the world has changed forever at this point of time. We are living in the total uncertainty conditions. At present, our lives, livelihood and lifestyle has changed. We call it as new normal. Some of the changes in life are like healthcare. In the healthcare, the public, personal, insurance, all has changed. Personal hygiene at home, office and in social places have changed. Digital adaptation in the government, bust of myth of face-to-face meetings also has gone. Remote working, working from home, work-life balance, privacy and space is limited now. We all are working from home, but actually if you see, the privacy has gone and the space between the two is also coming limited. Change in the consumer behavior like cooking, washing utensils, all these things are happening. Beauty, education, household, online, quarantine was the word which we never heard in the recent past. Economic condition also are going to change, like unemployment, self-employment, air travel, less use of air, more use of video conferencing. We will have to now rethink our work, workforce and workplaces. You see, people say time comes and go. Actually, we come and go. Nature at this time has given us a big ego slap to all rich and poor, even to the developed countries and to the poor countries and to the scientists and to technology also. So now we will have to live with the imperfection. I'll share my presentation and I will take you through that. And at a later stage, I'll keep the house open for Q&A as and when you require.
You see, normally when I do the live presentation, I start the presentation with that today is my birthday. Actually, I say that it's not my birthday. I did a prank. And everyone then start clapping and celebrating the birthday. But actually, I say that every day we have a rebirth. When we have a rebirth every day, you see, when you sleep in the night, you actually die. The next day you wake up. And on the birthday, if I give you an offer of having a free car as a birthday gift, which is to be bought, which is to be taken only once in the lifetime, and you will have to maintain that car throughout your life, which car you will take as a gift, free of cost. So student says ki mere ko BMW chahiye, Audi chahiye, badi badi gaadi chahiye, koi bhi hai. And then I ask ki agar aapko driving aati hai to us gaadi ki chabi aap kisko doge, aap khud chalaoge या ड्राइवर को दोगे? तो सभी लोग कहते हैं नहीं, हम खुद चलाएंगे, क्योंकि हमारे को उसका ध्यान रखना है कि उसमें जो है वो सर्विसिंग होनी चाहिए, उसमें टायर अच्छे होने चाहिए, हवा अच्छी होनी चाहिए, मैं नहीं दूंगा. यू सी, गॉड हैज गिवन दिस बॉडी टू अस एज अ गिफ्ट टू बी ड्रिवन ऑन दिस प्लैनेट, पर हम लोगों ने उसका सही ढंग से यूज नहीं किया. एंड वी गिव द रिमोट ऑफ दिस आवर बॉडी टू समबडी एल्स. हम इनहिबिशन में रहते हैं और दूसरे लोगों के साथ में रहते हैं कि तो मेरे बारे में लोग क्या कहेंगे. आई थिंक यू हैव टू ड्राइव द थिंग्स योरसेल्फ, डोंट गिव द रिमोट टू द अदर. देखो, बटरफ्लाई को पता नहीं होता कि उसके पंख कितने अच्छे हैं, दूसरे के देखने वाले को पता होता है कि वो पंख कितने अच्छे. आई थिंक, और अगर आप अपने आप से क्वेश्चन पूछेंगे हैज द वर्ल्ड सीन द बेस्ट ऑफ यू, तो आंसर मिलेगा नो, क्योंकि हम कल पे डिपेंड करते हैं कि हम कल कुछ करेंगे. फेलियर इज नॉट द ऑपोजिट ऑफ सक्सेस, फेलियर इज अ पार्ट ऑफ सक्सेस. मेरा आज का भी थीम जो है वो है हैंडलिंग ड्यूरिंग चैलेंजिंग टाइम्स. इट्स बेसिकली बिकॉज वी हैव टू सी टू इट कि जब भी राइट फ्रॉम द बिगनिंग, राइट फ्रॉम द बर्थ, वी आर टोल्ड कि फेलियर जो है बहुत नेगेटिव है, उसी वजह से सुसाइड होते हैं, उसी वजह से जो है आज के डेट में डाइवोर्स होते हैं. तो फेलियर इज नॉट द अपोजिट ऑफ सक्सेस, इट इज अ पार्ट ऑफ सक्सेस. आई विल शेयर यू माय ओन पर्सनल स्टोरी ऑफ फेलियर्स, दैट इन द लास्ट 40 इयर्स हाउ मेनी टाइम्स आई हैव फेल्ड एंड व्हाट वाज माय स्टार्टिंग. यू सी, व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन एनिमल्स एंड ह्यूमन बीइंग इज द ओनली a human being is ill-equipped and defenseless. You can't climb, you can't run, you can't fly, you can't see, you can't bite, you can't hear so loudly, you can't adapt. But is ill-equipped and defenseless. हमारे पास में एक बंदर का बच्चा भी आ जाए तो उसको भी हम हैंडल नहीं कर सकते, एक छोटा डॉग को भी हम हैंडल नहीं कर सकते, क्योंकि हम ill-equipped हैं और defenseless हैं. But we have the ability to think. And the only difference between the human being and the animals is that सभी काम जो जानवर भी करते हैं, क्रिया करते हैं, बच्चों को बड़ा करते हैं, उनको खिलाते हैं, पढ़ाते हैं, सब कुछ करते हैं. एज ए ह्यूमन बीइंग वी कैन डू कर्मा ऑल्सो, विच इज द ऑल्सो अ गुड थिंग टू डू. सी, जब एक बच्चा स्कूल में जाता है किंडरगार्टन में, तो वो एक डे ड्रीमिंग कर रहा होता है. ही सी टूवर्ड द वॉल, टूवर्ड द रूफ, एंड टीचर उसको मना करती है. ही सेज कि आप क्या कर रहे हो? उसको लगता है ये अटेंटिव नहीं है. तो उस दिन से बच्चे को पता लग जाता है कि अटेंटिव होने का मतलब है कि टीचर की शक्ल की तरफ देखना है, चाहे वो कैसी भी हो. तो आई थिंक हम बचपन से ही बच्चों की जो ड्रीम्स हैं उसको हम शटर कर देते हैं. टुडे वी हैव गाइडेड मिसाइल्स बट मिसगाइडेड पीपल. यू सी, हादसों के शहर में हादसों से डरता है, मिट्टी का खिलौना है फना होने से डरता है, मेरे दिल के कोने में एक मासूम सा बच्चा बड़ों की देख के दुनिया बड़ा होने से डरता है. Why I'm sharing with you is that today you have done the education, you have done graduation, you are doing post-graduation, some of them are, you are in the graduation. You should see to it that you should see towards your dreams. Hoga kya, padhne ke baad mein sab kuch jo hai aapko settle kar diya jayega. Benjamin Franklin said that most of the people die at the age of 25 or 30, but they are actually buried at 75. What does it mean ki hamare jo andar ke jo hamare jo सपने हैं वो पहले ही दबा दिए जाते हैं. और एजुकेशन का मतलब होता है कि एक अच्छी नौकरी मिल जाए. पहले सरकारी नौकरी होता था, अब सरकारी भी नहीं है, प्राइवेट भी है. और उसके बाद सेटल हो जाओ. सेटल होने का मतलब है शादी कर लो. आई थिंक शादी होने का काम में के बाद में आप और भी ज्यादा सेटल हो जाओगे. आपको पता नहीं लगेगा कि उसके बाद में भी एक और आ जाएगा आपको, आपका लाइफ पार्टनर रोकने के लिए, बताने के लिए कि तुम क्या नहीं कर सकते. आई थिंक बिग हमारे को बहुत सोचना चाहिए कि बड़ा सोचना चाहिए. ये देखिए जो फोटो ऊपर लगी हुई है, डिक फॉसबरी की है, 1968 मेक्सिको ओलंपिक्स में इसने जंप करी थी. 7 फीट 4.5 इंचेस,
उसकी खुद की हाइट 6 फुट 5 इंच थी। When I say think big, तो कुछ ना कुछ उल्टा सोचना पड़ता है। उसने जंप जो करी थी उल्टी करी थी। आज भी जो जंप है इसका नाम जो है वो फॉसबरी फ्लॉप के नाम से जाना जाता है। पहले जंप सीधी करी जाती थी जिसमें घुटना अटकता था आपका डंडे के साथ। इसने ये साइंटिफिकली प्रूव किया है कि अगर आप उल्टा मारेंगे तो आपका घुटना अटकेगा नहीं आपके डंडे के साथ में। आज हाई जंप का वर्ल्ड रिकॉर्ड जो है 8 फुट से भी ज्यादा। ये देखिए जो कंपनीज जो पहले कोडेक और नोकिया जिन्होंने अपने आप को चेंज नहीं किया वो आज भी जो है वो था। और आज इनका मार्केट शेयर जो है वो कितना है मैं अपना बता नहीं सकता आपको। डोंट फियर, मैंने जब कहा सपने लो, सपने जब लोगे तो डोंट फियर। पीटर थील एक फाउंडेशन है वर्ल्ड में जहां पर जो है रितेश अग्रवाल जैसे लोगों को जो है वो बड़ा किया है। वो कहते हैं कोयल अपनी कूक से, खेत अपने से, पेड़ अपने फल से और इंसान अपनी सोच और कर्मों की वजह से जाना जाता है। तो अगर आपकी सोच बड़ी होगी तभी आप कुछ कर सकते हैं, तभी कुछ ना कुछ आइडियाज आएंगे आपके पास। अनफॉर्चुनेटली आवर एजुकेशन सिस्टम एंड वी हैव अ रॉन्ग पेरेंटिंग। व्हाई आई से द एजुकेशन सिस्टम इज नॉट करेक्ट इज बेसिकली हमारे को स्कूल में ये सिखाया जाता है कि आप यस में जवाब देंगे या नो में देंगे, आपको पास होना है या फेल होना है, आप विन करेंगे या लूज करेंगे। एक फाइनाइट गेम हमें दिखा दी जाती है। एंड 14 ईयर्स वी गो टू स्कूल, 6 years we go to college, we are not told how to handle failures. मैंने पहले भी कहा फेलियर जो है उसको हैंडल करना आपको आना चाहिए। लाइफ में आप जब जाएंगे तो आपको ज्यादा फेलियर आपको हैंडल होंगे। 10 में से 8 टाइम आप फेल होंगे, 2 टाइम आप पास होंगे। पर आपको स्कूल में हर टाइम पार्टिसिपेशन के भी अवार्ड दिए जाते हैं, सब कुछ दिया जाता है। तो आपको लगता है we should have the freedom to fail. जब मैं कहता हूँ कि आपको रॉन्ग पेरेंटिंग है तो इसलिए है क्योंकि हर माँ बाप जो है बच्चे को या इंजीनियर बनाना चाहता है, डॉक्टर बनाना चाहता है, उसके सपनों को कुछ देखना नहीं चाहता। आई थिंक जब वो अगर आप देखो नर्सरी में अगर बच्चों को जहाँ एडमिशन होता है वहां माँ से पूछो और बाप से अलग अलग पेज पे पूछो कि आप बच्चे को क्या करवाना चाहते हैं, तो माँ लिखेगी डॉक्टर बनाना चाहते हैं और पिताजी लिखते हैं इंजीनियर बनाना चाहते हैं। आई थिंक हमारी रॉन्ग पेरेंटिंग है। हम शुरू से बच्चों को सब कुछ अच्छा अच्छा दे देते हैं। आजकल की जनरेशन जो आप बच्चे हो, हम लोगों ने और आपके ग्रैंड पेरेंट्स ने काफी सेक्रीफाइसेस और कॉम्प्रोमाइजेस किए हैं, पर आप जो है अच्छी जिंदगी जी रहे हो। आई थिंक हम लोग स्प्लिट पर्सनालिटी में जीते हैं कि फेसबुक पे अच्छा अच्छा दिखाते हैं पर एक्चुअली हमारी सेल्फ एस्टीम बहुत लो होती है और हमारा कॉन्फिडेंस लेवल भी बहुत लो होता है। तो ये देखना चाहिए कि हम जब भी हो तो लाइफ में ऑब्जेक्शंस को कैसे हैंडल करें और क्वेश्चन को यस या नो में नहीं आंसर दें। आप जब कभी इंटरव्यू में जाओगे तो वो ये नहीं देखेगा कि आपको आंसर आता नहीं आता, वो ये देखेगा कि आप सिचुएशन को हैंडल कैसे कर रहे हैं। क्योंकि काफी टाइम लाइफ में आपको जो है, मैं कई बार जब लाइव होता तो बोलता हूँ द फ्रंट रो चिल्ड्रन नो क्वेश्चन ऑफ ऑल द आंसर्स बट द बैक बेंचर्स लाइक 3 इडियट्स दे नो हाउ टू हैंडल ऑल द प्रॉब्लम्स। आई थिंक आपको प्रॉब्लम को हैंडल करना आना चाहिए, जरूरी नहीं कि आपको क्वेश्चन आना चाहिए नहीं आना चाहिए। आई हैव बीन इन सेल्स फॉर द लास्ट 40 इयर्स। एक क्वेश्चन आपको सेल्स में हर टाइम आता है दैट योर प्राइस इज एक्सपेंसिव, ये ऑब्जेक्शन है, इसका आंसर यस या नो में नहीं दिया जाता। If I say कि हाँ जी हमारा प्राइस एक्सपेंसिव है तो कहेगा डिस्काउंट दो। अगर कहेंगे कि नहीं जी वो तो हमारा प्राइस एक्सपेंसिव नहीं है तो कहेगा आपको मार्केट का नहीं आइडिया। तो ये ऑब्जेक्शन है, इसको कैसे हैंडल किया जाता है, यू विल हैव टू प्रैक्टिस इट नंबर ऑफ टाइम एंड यू विल हैव टू गो टुवर्ड हिज साइड एंड यू हैव टू से दैट आई अंडरस्टैंड प्राइस इज वन ऑफ द इम्पॉर्टेंट क्राइटेरिया इन टेकिंग दिस डिसीजन बट लेट मी टेल यू अबाउट द साइलेंट फीचर ऑफ अवर प्रोडक्ट लाइक क्वालिटी आफ्टर सेल सर्विस एंड अदर बेनिफिट्स आउट ऑफ इट। So you have taken his mind from price to quality, after sales service and other things and all. देखिए price अगर सबसे सस्ता लेना होता है तो कोई भी ले सकता है। अगर आप घर पे लेट आते हैं आप जस्टिफाई करना शुरू कर देते हैं कि कल जल्दी आया था या ये लेट हो गया था। You have to say I understand your concern of my coming late. Can we just discuss what you would have done if I had come little early? अगर मैं जल्दी आया था तो क्या करते? आप जस्टिफाई मत करो, जस्टिस करो उस चीज को, तभी आगे चलोगे। आई थिंक ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि जो हमारे को कंडीशन कर दिया जाता है स्कूल में कॉलेजेस में, उससे आपको जो पर्सनल लाइफ में आप बाहर निकलोगे तब जाके आपको देखना पड़ेगा कि लाइफ जो है एक्चुअली क्या होती है। स्कूल कॉलेज में हमको सिखा दिया जाता है कि आप कोलैबोरेटिव अप्रोच मत करो, आप अपने आप में रहो, बट जब आप जाओगे तो आपको टीम वर्क में टीम के साथ काम करना पड़ेगा विच वुड बी वेरी डिफिकल्ट सिचुएशन इन द वर्ल्ड। And don't compare with anyone. किसी के साथ compare मत करो. हर human being एक अलग है।
25 साल या 30 साल में जब आपकी शादी होगी, आपका दूसरा पार्टनर अलग होगा, कभी कंपैरिजन मत करो कि वो ऐसा है, वो ऐसी है, या वो उसके इतने नंबर आ रहे हैं, उसके इतने नंबर नहीं आ रहे। आपके जितने नंबर आए हैं उससे खुश रखिए, नंबर आने से कुछ नहीं होता। मैं आपको अपना एग्जांपल शेयर करूंगा। थ्रू आउट माय लाइफ आई हैव बीन अ सेकंड डिविजनर। मैंने हायर सेकेंडरी करी, उसमें भी 58% मार्क्स आए, मेरे कॉलेज में बीएससी में भी 58% मार्क्स आए। मैंने पोस्ट ग्रेजुएशन किया, दैट ऑल्सो थ्रू कॉरेस्पॉन्डेंस कोर्स। मैंने डिप्लोमा किया था मार्केटिंग एंड सेल्स मैनेजमेंट में, उन्होंने मेरे को खाली फर्स्ट क्लास की डिग्री दी थी, क्योंकि उनके पास सेकंड क्लास की डिग्री मेरे हिसाब से शायद छपी नहीं थी, तो उनको मजबूरी में मेरे को फर्स्ट क्लास की देनी पड़ी। एंड दैट वाज द ओनली डिग्री व्हिच आई हैव गॉट ऑफ फर्स्ट क्लास, अदरवाइज आई हैव बीन थ्रू आउट माय लाइफ। अब मैं उस दिन माधवन का भी सुन रहा था कि ही ऑल्सो सेड दैट आई स्कोर्ड ओनली 58%। जैक मा सेन लो या स्टीव जॉब देख लो, जितने लोगों को आप देखोगे इन सब की फेलियर स्टोरीज है। किसी को क्या मिला है इसका कोई हिसाब नहीं। तेरे पास रू नहीं और मेरे पास लिबास नहीं, दोनों के पास अलग अलग चीजें हैं, कंपेयर मत करो। क्या है, आप देखिए ये जो सारे फोटोज हैं, ये सारे जो है फाउंडर चेयरमैन हैं कंप्यूटर कंपनीज के, बट इनमें एक खासियत थी, ये सारे के सारे कॉलेज ड्रॉपआउट्स हैं। मैं ये नहीं कहता कि आप कॉलेज ड्रॉपआउट हो गए तभी आप अच्छे हो गए। मेरा ये मानना है कि आप फॉर्चुनेट हैं, आपको एजुकेशन मिल गई, वो आपके लिए प्लस पॉइंट है। ये बिलियनर बने और आज इनके पास जो है ये इंडियन लोगों के नाम है। धीरूभाई अंबानी को जानते हैं, मिस्टर ओबेरॉय हैं, और ऊपर मिस्टर मुंजाल हैं। आप नीचे देखो तो रितेश अग्रवाल हैं, जिसकी उम्र अभी भी करीब 23-24 साल की होगी, ओयो का जो है ही इज़ चेयरमैन। सचिन तेंदुलकर की एजुकेशन नहीं थी, जरूरी नहीं कि एजुकेशन के साथ ही होता है कि कुछ होता था। आई थिंक अगर आप स्पेशलाइजेशन करोगे, आप उसमें पैशन होगा आपका, तो आप जिंदगी में कुछ बहुत कुछ कर सकते हैं rather than की education। मैं फिर दोबारा कहता हूँ, आप सब fortunate हैं कि यू आपको बहुत अच्छी education मिली, आपका family background बहुत अच्छा है। आप इस world की population में 0.001 अगर लिखेंगे तो वहाँ आपका नाम आता है। आपको सब खुशनसीब होने चाहिए कि आपके पास में आज की डेट में सब कुछ है, और उसके होने के बावजूद आप क्या करेंगे वो देखने वाली बात। देखिए हमारा माइंड जो है ना, वो कभी कुछ चीजों को नॉन एक्सेप्ट नहीं करता और कुछ चीजों को एक्सेप्ट करता है। अगर कुछ चीजों को नहीं एक्सेप्ट करता, नॉट द वे यू वांट, तो आपको गुस्सा आना शुरू हो जाता है, और अगर वो एक्सेप्ट कर लेते हो तो आपको टॉलरेंस आ जाती है। मैं आपको बताता हूँ, घर में अगर मैं तैयार हो रहा हूँ सुबह नाश्ते के टाइम पे, और अगर मेरी वाइफ से या मेरी मेड सर्वेंट से मेरे ऊपर कुछ कोट पे कुछ गिर जाए, जो मैं चाहता नहीं था कि मेरी ड्रेस खराब हो जाए, तो मेरे को गुस्सा आ जाएगा। वही अगर मैं आपके कॉलेज में फोरम में बैठा हूँ और मेरा कोई को पैनलिस्ट या कोई वहां पर आके पीएन कोई स्पिल ओवर कर दे वाटर को, तो मेरे को कहता हूँ कोई बात नहीं, आई विल एक्सेप्ट थिंग्स एंड मेरे में टॉलरेंस आ जाएगी, कोई बात नहीं, ये नहीं होना था हो गया, कोई बात। दूसरी चीज है अनसर्टेनिटी होती है, कई चीजों में अनसर्टेनिटी होती है तो हमें फियर होता है, पर उन्हीं अनसर्टेनिटी को अगर हम मान लेते हैं कि अच्छा एंजॉय करते हैं। आज मैंने बताया कि कंडीशन हमारे फेवरेबल नहीं है, अनसर्टेनिटी आज लाइफ में है, सब चीजें परफेक्ट नहीं है, तो हमें एडवेंचर लगता है। जैसे बंजी जंपिंग से अगर किसी को डर लगता है या रिवर राफ्टिंग से किसी को डर लगता है तो फियर करेगा, वही चीज अगर किसी को अच्छी लगती है तो वो कहता है एडवेंचर है, तो एडवेंचर स्पोर्ट्स है। तो जहां आपका माइंड एक्सेप्ट करता है वहां आपको अच्छा लगता है, और जहां एक्सेप्टेंस नहीं होती तो आपको गुस्सा आना शुरू हो जाता है, आपको डर लगना शुरू हो जाता है। मैं इसलिए शेयर कर रहा हूं कि आज की डेट में 24/7 टेलीविजन पे आपको नेगेटिविटी दिखाई जा रही है, कोरोना आ गया कोरोना आ गया, ये तो 5 डे वो वन डे मैच 2020 की तरह हम लोग उसको सुबह देखते हैं कि वहां कितना हो गया वहां कितना हो गया, उससे हमें क्या लेना कि कहां क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा। आई थिंक लाइफ में हर चीज आपके हिसाब से नहीं होगी। ऐसे ही अगर किसी और के पास में कोई चीज है तो आपको जेलसी होती है कि उसके पास बड़ी गाड़ी क्यों है, उसके पास बड़ा घर क्यों है, पर अगर आप उससे इंस्पायर हो जाओगे तो आपको इंस्पिरेशन मिल सकती है कि आपसे अगर कोई ऊंचा है, आपसे किसी के अच्छे नंबर आ रहे हैं या कोई एक अच्छी कंपनी में जाता है, तो आप उसकी तरफ देखिएगा क्या है। और हर्ट हो जाते हैं अगर आप किसी चीज से, तो आपको हेट्रेड हो जाती है, और उसी चीज को अगर आप एक्सेप्ट कर लेते हैं तो आप किसी चीज को अगर आप माफ कर देते हैं तो फॉरगिवनेस आ जाती है। यहाँ मेरे को एक स्टोरी याद आ रही है 3 गोट्स की। एक मेरे ऐसे जो पीछे बैक बेंचर से, तो वो स्कूल में थे एक बार, तो उनको लगा कि यार स्कूल लगना नहीं चाहिए, तो उन्होंने क्या यार 3 जानवर पकड़ लेते हैं, रात को स्कूल में डाल देंगे, सुबह क्लास लगेगी नहीं। तो जो तीनों में से एक ने कहा एक काम करो तुम बंदर के बच्चे पकड़ लो 3, तो वो कहने लगा नहीं मैं बंदर के बच्चे तो नहीं पकड़ सकता, वो तो मेरे को जो है काट जाएंगे। तो बोले एक काम करो कुत्ते के बच्चे पकड़ लो, बोले वो भी यार काटते हैं मैं नहीं कर सकता। तो उन्होंने कहा चलो बकरी के बच्चे पकड़, तो 3 बकरी के बच्चे पकड़ लिए। तो जो सबसे शरारती था उसने कहा 1 पे लिखो नंबर 1, दूसरे पे लिखो नंबर 2,
और तीसरे पे लिखो नंबर फोर, थ्री नहीं लिखना। और तीनों बकरियां उन्होंने स्कूल में रात को छोड़ दी, उन्होंने रात को बकरियों ने बहुत गंद मचाया वहां पे, और सुबह जो है स्कूल जो है वहां पर जो लगा नहीं, सारा दिन वो साफ करते रहे स्कूल को। और स्कूल इस वजह से भी नहीं लगा क्योंकि वो ढूंढते रहे तीसरे नंबर की बकरी को। मैंने आपको एग्जांपल इसलिए दिया है कि लाइफ में भी हम तीसरे नंबर की बकरी ढूंढ रहे हैं कि वो तीसरे नंबर की बकरी कहाँ है। लाइफ में कुछ चीज परफेक्ट नहीं है, कई चीजें हमारे को परफेक्ट नहीं मिलेंगी, उसको अपने को एक्सेप्ट करके चलना है कि हम उससे कैसे जिए। तो माइंड में एक्सेप्टेंस और नॉन एक्सेप्टेंस बहुत ध्यान से चलती है। और कई बार हमारे को लगता है कि हमारे को अपॉर्चुनिटी नहीं मिली। आप सब फॉर्चुनेट हैं, अच्छे स्कूलों में पढ़े हैं, अच्छे कॉलेज में पढ़े हैं, और अच्छे कॉलेज में अभी भी पढ़ रहे हैं आप, जो कि नॉर्थ का वन ऑफ द रेनॉर्ड है। मेरे को एक बुक सेलर की भी स्टोरी याद आती है कि एक लड़का जाता है बुक स्टॉल पे बुक खरीदने हर हफ्ते, और वो बुक स्टॉल की जो है उसको हेल्प करने के लिए उसकी लड़की आती है वहां पे। ये मैं अपॉर्चुनिटी की बात कर रहा हूँ, बहुत इंपॉर्टेंट स्टोरी आपको याद रहेगी क्योंकि आप उस एज ब्रैकेट में हैं अभी जिससे आप रिलेट कर सकते हैं। तो लड़का हर हफ्ते जाता है और बुक सेलर की जो लड़की होती है वो पैकिंग करती है, हर हफ्ते खरीदता है बुक, घर पे आ जाता है। एक साल बाद जाता है 52 हफ्तों के बाद में, तो देखता है, हर हफ्ते जाता था तो देखता लड़की नहीं है। 2-3 हफ्ते तक तो उसकी हिम्मत ही नहीं पड़ती क्योंकि सिंगल साइडेड लव था, हिम्मत नहीं पड़ती थी। तो तीसरे हफ्ते जाके पूछता है, अंकल जी वो आपकी बेटी नहीं आती आपको अपील करने के लिए? तो वो बोलते हैं उसकी शादी हो गई। तो निकाह पिक्चर का डायलॉग शुरू हो जाता है, दिल के अरमां आंसुओं में बह गए। तो आई थिंक जब वो घर आता है तो सारी किताबें फाड़नी शुरू कर देता है, और जब वो किताब फाड़ता है तो पहले पेज पे ही एक येलो स्लिप लगी होती है हर 52 बुक्स पे, मीट मी इन द इवनिंग इन द पार्क एट 7 PM। द अपॉर्चुनिटी वॉज सो क्लोज टू हिम कि उसने कभी बुक खोल के नहीं देखी। ऐसे ही लाइफ में होता है, हमारे पास में अपॉर्चुनिटीज इतनी आती हैं कि हम कभी खोल के नहीं देखते या पास में देखते नहीं कि क्या है क्या नहीं। तो आई थिंक अपॉर्चुनिटी ऐसे ही होती है जैसे बिस्कुट को अगर ज्यादा देर कप में डुबोगे तो वो जो है अंदर ही रह जाएगा, या आइसक्रीम को अगर आप ज्यादा देर रख दोगे तो आपको जो है पिघली हुई आइसक्रीम ही खानी पड़ेगी। डेल कार्नेगी ने कहा था, लक इज नथिंग बट मीटिंग पॉइंट ऑफ अलर्टनेस ऑफ माइंड व्हेन द अपॉर्चुनिटी इज पासिंग बाय। जब बारिश आती है तो कुछ लोग ही एंजॉय करते हैं, बाकी सब लोग गीले हो जाते हैं। तो आई थिंक लाइफ में एंजॉय करो लाइफ को, लाइफ डे। मैंने जैसे पहले भी कहा था, एक दिन हमें मिलता है जीने के लिए, उसको जियो पूरे अपने हिसाब से जियो तो ज्यादा अच्छा। एक 4D फिलोसफी है बहुत इंपॉर्टेंट, डिजायर डायरेक्शन डेडिकेशन एंड डिसिप्लिन। देखिए एवरेज एबिलिटी एंड इंटेलिजेंस ऑफ ए ह्यूमन बींग इज ऑलमोस्ट सेम। हमारे पास डिजायर होनी चाहिए कुछ काम करने के लिए, डायरेक्शन होना चाहिए हमारे पास गुरु होना चाहिए, डेडिकेशन होना चाहिए कि हम एंड तक कोई काम करें, और डिसिप्लिन होना चाहिए। मैं आपको एक छोटा सा एग्जांपल देता हूँ कि अगर आपको वैष्णो देवी जाना हो तो डिजायर आती है, वो कहते हैं माता ने बुलाया, कोई चिट्ठी नहीं आती, आपको अंदर से डिजायर होती है आपको जाना। डायरेक्शन आपको क्लियर होती है कि दिल्ली से आपको जाना है जम्मू, जम्मू से कटरा, कटरा से ऊपर। और डेडिकेशन देखिए, आप अधिकारी पे जाते हैं तो आप थक जाते हैं, तो आप किसी से पूछते हैं भैया क्या हुआ, बोले मैं सुबह गया था शाम को आ जाऊँ, तो आप फिर डेडिकेशन आ जाता है कि नहीं यार मैं भी करके आ सकता। एंड लास्ट में डिसिप्लिन, जब हम वहां जाते हैं वहां प्योरली डिसिप्लिन हो जाते हैं, सिगरेट, शराब, मच्छी, अंडा कुछ नहीं खाते, वहां पर भी जो है बूढ़ों को हेल्प करते हैं, अगर और कोई जवान बेटी दिखती है तो सिस्टर की तरह नजर आती है। तो आई थिंक हम सब चीजों को डिसिप्लिन तरीके से वहां पे करना शुरू कर देते हैं। तो इफ यू हैव 4 Ds इन योर लाइफ देन यू विल बी सक्सेसफुल। एवरेज एबिलिटी ऑफ ह्यूमन बींग इज ऑलमोस्ट सेम, कोई डिफरेंस नहीं होता, वही लोग सक्सेसफुल होते हैं जिनके पास में ये 4 Ds रहेंगे। देखिए बी और डी बहुत इंपॉर्टेंट अल्फाबेट है, बी स्टैंड फॉर बर्थ एंड डी स्टैंड फॉर डेथ। इसके बीच का जो अल्फाबेट है दैट इज सी, सी स्टैंड फॉर चेंज। जब तक आप अपने आप को चेंज नहीं करेंगे, और अभी पिछले 90 दिन हमारे को इसलिए मिल गए कि हमारे को चेंज करना ही पड़ेगा। पीपल डोंट रेजिस्ट चेंज, दे रेजिस्ट बीइंग चेंज। किसी को ज्ञान देने के लिए बड़ा अच्छा लगता है, भैया आप ये करो, भैया आप वो करो, आप ये करो, आप वो करो। जब खुद करना पड़ता है तो पता लगता है कि नहीं नहीं यार ये मेरे लिए नहीं था, ये तो किसी को ज्ञान देने के लिए तो ठीक था। इट इज नॉट योर चॉइस, नॉट योर चांस विच मेक्स द चेंज, इट इज योर चॉइस, सॉरी, इट इज योर चॉइस नॉट चांस। तो आपको चॉइस लेनी पड़ेगी कि आपको क्या चेंज करना है। लाइफ इज अ जर्नी, आपको ना कहीं एंजॉय करना पड़ता है। पहाड़ पर चढ़ने के लिए आप जो है हेलीकॉप्टर से जा सकते हो, बट अगर आप जर्नी को एंजॉय करोगे तभी अच्छा लगेगा। स्टीव जॉब ने कहा था, डू व्हाट यू लाइक बट लव व्हाट यू डू। और विनर और लूजर के बीच में एक ही फर्क है कि दे मेक अ हैबिट ऑफ डूइंग थिंग्स व्हिच लूजर डोंट वांट टू डू द थिंग्स। और दिल से जब आप काम करोगे ना, जैसे या रहमान है या मैं हुसैन है, तभी आपको
बड़े आगे जाके कुछ ज्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ेगी. आर्ट ऑफ लिविंग इज लाइक प्लेइंग एन इंस्ट्रूमेंट. फर्स्ट यू लर्न टू प्ले बाय द रूल्स, देन यू फॉरगेट द रूल्स एंड प्ले फ्रॉम योर हार्ट. तो जैसे कहते हैं, एक मजदूर होता है, एक कारीगर होता है, कलाकार होता है. मजदूर हाथ से काम करता है, हार्ड वर्किंग होता है, उसको 500 रुपए दिहाड़ी मिलती है. कारीगर जो है हाथ और दिमाग दोनों का इस्तेमाल करता है, उसको 800 रुपए दिहाड़ी मिलती है. पर एक कलाकार जो है चाहे वो AR रहमान हो, चाहे वो MF हुसैन हो, चाहे वो कोहली हो, चाहे वो तेंदुलकर हो, चाहे वो धोनी हो, उसकी कोई वैल्यू नहीं होती. जब आप गाड़ी चलाना सीखते हैं तो शुरू में रूल देखते हैं कैसे करना है कैसे नहीं करना है. मैं इसलिए कह रहा हूँ कि अगर आपका एथिक्स वैल्यूज और प्रिंसिपल्स ठीक होंगे और आपकी एक हैबिट सही होगी काम करने की, तो आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी लाइफ में. आप कलाकार हो गए और आपके लिए प्राइस जो है आपके ऊपर लगाया जाएगा, ना कि आप डिमांड करोगे कि मेरे को क्या सैलरी चाहिए. MBA का फुल फॉर्म था मास्टर ऑफ बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन, जो मेरे हिसाब से आपको करेक्ट करना चाहिए. इट इज मास्टर ऑफ बिजनेस एडाप्टेशन. ये मैंने सीखा था राजीव बजाज से. उसका ये कहना था कि आज जो है आपको अडेप्ट करना है, और आज का जो कीवर्ड है वो टू स्किल्स विच आर रिक्वायर्ड मोस्ट एट दिस पॉइंट ऑफ टाइम इज बेसिकली अडेप्टेशन एंड एजिलिटी. आपको दो चीजें बहुत जरूरी चाहिए होंगी कि अगर आप में अडेप्टेशन होगी, आप हर सिचुएशन के हिसाब से अडेप्ट कर सकते हैं, तभी आप जिंदगी में रहोगे और आपका ट्रांसफॉर्मेशन होगा. अभी तक आपने पढ़ाई करी है, पढ़ाई के बाद में अब आप जा रहे हैं जॉब की तरफ, और 2-4-5 साल में आपकी शादी हो जाएगी, तो आपको लाइफ ट्रांसफॉर्म करनी पड़ेगी. एंड देर इज नो इनकम गैप, देर इज ऑलवेज अ स्किल गैप. मेरे से सब लोग पूछते हैं सर प्लेसमेंट में क्या होता है या क्या स्किल चाहिए. आज आपको मौका मिला है कि आप ये देखिए कि आप अपनी स्किल को कैसे इंप्रूव कर सकते हैं. HR इज, सब लोगों को लगता है HR इज क्लोज टू मैनेजमेंट, सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन होता है, पर यू विल हैव टू सेल योरसेल्फ फर्स्ट HR में. सपोज ऑर्गेनाइजेशन में तीन चीजें बहुत नेचुरली होती है, फ्रिक्शन, कंफ्यूजन एंड अंडर परफॉर्मेंस. आपको जो करना चाहिए, यू शुड बी बेसिकली द चीफ क्लैरिटी ऑफिसर. अगर आप चीफ क्लैरिटी ऑफिसर हैं, तब आप जाके लोगों को बता सकते हैं कि व्हाट इज द पर्पस ऑफ लाइफ, या पर्पस है क्या लाइफ में. आई थिंक आपको लोगों को जाके क्लैरिटी देनी पड़ेगी कि है क्या. अदरवाइज जो है काफी लोग कंफ्यूज होते हैं, इसीलिए वो जॉब छोड़ देते हैं कि उनको पर्पस या ऑब्जेक्टिव पता नहीं होता है कि ऑर्गेनाइजेशन में होना क्या है. देखिए, किसी भी आप कंट्री में उतरते हैं तो इमिग्रेशन ऑफिसर के बाद में आपका जो है पहला इंटरेक्शन टैक्सी ड्राइवर के साथ होता है. ऐसे ही जब आप किसी ऑर्गेनाइजेशन में जाते हैं तो पहला आपका रिसेप्शन में होता है, और आपका पहला इंप्रेशन जो है वहीं से पड़ जाता है कि टैक्सी ड्राइवर इज द फर्स्ट ब्रांड एम्बेसडर. और HR में जो आपकी जो HR के लोग हैं वही आप फर्स्ट ब्रांड एम्बेसडर बनेंगे. पीपल डोंट फॉलो लीडर्स, पीपल फॉलो फॉलोअर्स. आज स्टीव जॉब को कोई फॉलो नहीं करते, जो एप्पल ले रहे हैं उन्हीं को लोग फॉलो करते हैं. तो आई थिंक यू विल हैव टू क्रिएट फॉलोअर्स इन द बिगेस्ट, एंड पीपल आर आवर बिगेस्ट एसेट्स. एक्टिवली एंगेज पीपल आर एसेट, बैलेंस ऑल आवर लायबिलिटीज. तो अपने को देखना है कि एक्टिवली एंगेज रखना है लोगों को जो आपको कर सके. And everyone is a sales person. Everyone is in nature. हमें ये confusion नहीं होना चाहिए कि हम sales में हैं या कोई और sales में नहीं है. हर कोई आदमी आज माँ बच्चे को दूध पिलाती है, वो भी sales का काम करती है. डॉक्टर जो है वो भी sales का काम कर रहा है. आज मोदी जी भाइयों और बहनों कह के भी sales का काम कर रहे हैं. पॉलिटिक्स में भी selling है, और हर कोई आदमी HR है. लोग कहते हैं B2B और B2C आपको कॉलेज में सिखा दिया जाता है. कोई है जो नई नई किताबें बेचने वाले, या नए नए जो बड़े बड़े अच्छे वर्ल्ड के जो बाहर के जो प्रोफेसर हैं वो ये सारे वर्ड कॉइन कर देते हैं. एक्चुअली इट इज P2P, पीपल टू पीपल. आपका आमना सामना हर टाइम लोगों के साथ होगा. B2B और B2C कोई काम नहीं आएगा, हर जगह पे आपको लोग ही लोग मिलेंगे. तो आपको पीपल स्किल आनी चाहिए, प्रायोरिटीज होनी चाहिए, और आप में पर्सुएशन होनी चाहिए कि किसी काम को भी आप एंड तक कर सकें. प्रैक्टिस मेक्स ए मैन परफेक्ट, ये ओल्ड कोटेशन है. प्रैक्टिस मेक थिंग्स परफेक्ट परमानेंट. अगर आप मैं झूठ बोलने की प्रैक्टिस करूँ तो मैं परमानेंटली झूठ बोलूंगा. It is actually the proper practice which makes things perfect. I think आपको जो भी काम करना है वो proper practice से करना है. कुछ लोग attitude को confuse कर देते हैं कि positive attitude gives you a guarantee for success. Positive attitude does not give you any guarantee for success. Positive attitude with proper action, I will repeat, positive attitude with proper action increases the probability of success, does not guarantee you for any success. I think positive attitude होने से कुछ काम नहीं होना चाहिए. आपको proper practice करनी चाहिए और action आपको लेना जरूरी है. India की population 130 crore है,
और ओलंपिक में हमारे को मेडल जो है मिलते नहीं, क्योंकि हम कोई भी काम प्रॉपर प्रैक्टिस से नहीं करते। अगर आप देखो राइट हैंडर हो तो आप लेफ्ट हैंड से नहीं कर सकते कोई काम, क्योंकि आपने प्रॉपर प्रैक्टिस उस हिसाब से नहीं करी। किसी चीज को अगर आपको किसी को कन्विंस करना हो तो मैसेज कन्वे करना पड़ता है, जब तक आपका कनेक्ट नहीं है तब तक कुछ नहीं होगा। मैंने पहले भी कहा पीपल मैनेजमेंट इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट एंड यू शुड सी टू इट कि आपका कनेक्ट होना चाहिए लोगों के साथ, नहीं तो सुबह उठ के लोग पूछते हैं सारी रात रिमाइंड पढ़ते रहो, सुबह उठ के पूछते हैं सीता कौन थी, क्यों कनेक्ट ही नहीं था। तो कन्विंस करने के लिए मैसेज कन्वे करना पड़ेगा, पर कनेक्शन होना बहुत जरूरी है आपका उसके साथ। Three C's for success, creativity, create an activity, use common sense. Interview में भी आपको देखा जाएगा कि आप common sense use करते हैं नहीं करते। Communication, not clever but clear communication होना चाहिए। Communication में मैं आपको एक और बात बता दूं, English is a language and communication is a skill. Both are two different things. आपको अगर English बहुत ज्यादा अच्छी नहीं आती तो आप ये मत समझिए कि आपका communication सही नहीं है। आप communicate कर सकते हैं किसी भी language में जिस language में आप comfortable है, but communication is a skill. You will have to make an impact in the communication rather than speaking good and fast English. Indira knew when she went to Yale University, in first year she failed in English because she failed in communication because she was speaking so fast English that nobody could make it out what she is speaking. So fast English speaking is not a good communication. You should know how to communicate and you should be comfortable in the language in which you can communicate. Law of personality is there, looks, action and words. Why do we get full good dress? Because looks jo hai wo matter karti hai, neat, well clean, shape, appropriately dress acha hai. Our body action is very very important because human beings jo hai pehle body action se hi kaam karte the, haath aur pairon se hi wo jawan hoti thi. Behavior, mannerism, etiquette, body language, sab cheeze bahut important hai. And words, vocabulary, sentence structure, reasoning, simplicity is very important. Words can make you, break you, can also hurt you and leave you demoted for a long time. So you will have to see to it what words you choose in the things. And let me just tell you, in the professional career, at the end of the stage, you will have to leave. So pehle, what count inside in the tea bag? Aapke andar kya hai, ye jyada zaruri hai. Looking forward to get into the hot water. Tea bag ko pata hota hai ki garam pani mein jana hai. पोरस होता है, उसके अंदर जो भी है वो बाहर निकलेगा। ऑर्गेनाइजेशन में जब आप जा रहे हैं आपके पास में क्या है, जब तक वो बाहर नहीं निकलेगा तब तक कोई फायदा नहीं है। एंड नेवर माइंड वेयर आर यू, कई बार आप नीचे होंगे कई बार ऊपर होंगे, टी बैग को कोई फर्क नहीं पड़ता चाय के कप में कहाँ पे। और कई बार एक से जब काम नहीं चलता तो दो आ जाते हैं, और उसमें भी अगर आप नहीं चलता तो काम कॉम्प्लीमेंट्री स्केल शुगर और मिल्क डाला जाता है तभी टी टेस्टफुल होती है। और टी बैग को ये पता होना चाहिए कि जब चाय बन जाती है तो टी बैग को वहां से बाहर निकलता है। व्हाई आई एम सेइंग इज यू After the age of 50, 55 or 60, you will have to get out of the organization or get out of the business. तो आपको तैयार होना चाहिए कि आपको टी बैग की तरह बाहर निकलना है। और लोग यही कहते हैं कि टी इज टेस्टी, नॉट द टी बैग वॉज टेस्टी। सो यू आर अ पार्ट ऑफ दैट टी। एंड कंपनीज जानी जाती हैं, आज भी बड़ी बड़ी कंपनी जो है, एप्पल है, गूगल है, माइक्रोसॉफ्ट है, सब या अमेजोन है, कंपनी जानी जाती है। उसके अंदर किन लोगों ने काम किया, वो आते हैं जाते हैं, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। तो आप भी आओगे जाओगे एंड होगा तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा। पहले भी कहा इट्स वेरी इंपॉर्टेंट वर्ड्स, अगर वो छूट कुछ कुछ भी अल्फाबेट हटाते रहो तो वो छूट ही जाती है पहले। प्रॉपर प्रैक्टिस एंड गुड हैबिट्स आर वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। मैंने पहले कहा था दैट यू विल हैव टू अपस्किल। Cows don't give milk, it has to be extracted drop by drop. Companies don't give you salary. Aaj aap placement mein jaoge, kisi ko 10 lakh milega, kisi ko 15 lakh milega, wo starting salary hai. Uske baad mein aap kya karte ho, wo aapke upar depend karta hai ki aap organization mein kis level pe jaake ja sakte ho. Wo skill development pe hai. There is never an income gap, there is always a skill gap. Life mein balance hona bahut zaruri hai. Ye bahut achhi slide hai mere liye. Kyunki kya hota hai, kuch log career को देखते देखते हेल्थ और रिलेशनशिप को पीछे छोड़ देते हैं। आई थिंक हेल्थ और रिलेशनशिप बहुत इंपॉर्टेंट है। इट इज लाइक ए लेमन इन द स्पून। इस लेमन एंड स्पून रेस में वही आदमी जीतता है जिसका लेमन स्पून में एंड तक रहता है। वो इसलिए रहता है क्योंकि वो बैलेंस रहता है। आई थिंक लाइफ में आपको ये देखना चाहिए कि आपको एकेडमिक गोल्स या कैरियर गोल के चक्कर में
आप कहीं ना कहीं अपनी हेल्थ या रिलेशनशिप को आप ना छोड़ें तो ज्यादा अच्छा है। मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि ये चीजें जो है रिलेशनशिप और हेल्थ, ये क्या पैसे से खरीदी नहीं जाएंगी। आप बहुत फास्ट ग्रोथ के चक्कर में अगर आप हेल्थ को कॉम्प्रोमाइज कर देंगे या रिलेशनशिप को कॉम्प्रोमाइज कर दोगे, तो वो आने वाले टाइम में जब आप 40-50 साल के हो गए तो आपको वो चीजें खरीदी नहीं जा सकेगी। वैल्यूज, प्रिंसिपल्स एंड एथिक्स आर वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। आज भी कभी भी आप लाइफ में शॉर्टकट मत करिएगा। लाइफ में ये देखिएगा कि जो भी आपको करना है आपको वैल्यूज और प्रिंसिपल्स होने चाहिए। देखिए, ग्रोथ हो सकती है अगर आपका टर्नओवर ज्यादा है, पर ग्रोथ एडेड विद एथिक्स विल मेक ए प्रोग्रेस, एंड प्रोग्रेस एडेड विद ह्यूमिलिटी एंड मोरलिटी विल मेक यू सक्सेस। देखिए, बुद्धा वाज नॉट बुद्धिस्ट, जीसस वाज नॉट क्रिश्चियनिटी, मोहम्मद वाज नॉट इस्लाम, गुरु नानक देव जी वाज नॉट सिखिज्म, दे वर ऑल टीचर हु टॉट लव, लव वाज देयर रिलीजन। सो आई थिंक विद लव यू कैन गेट एनीथिंग। और जैसे मैंने पहले कहा कि बैलेंस लाइफ होनी चाहिए आपको, फिजिकल, मेंटल, स्पिरिचुअल, ऑफिस, होम, सोशल, ये स्पोक्स होते हैं जैसे पहिए में तारे लगी होती हैं। तो उस तरह से आप ये देख के चलिएगा कि अगर आप वो 6 स्पोक्स आपके बैलेंस होंगे तभी वो सही चलेगा। वो कहते हैं मिट्टी में ही होती है मजबूत पकड़ पैरों की, संगमरमर पर हमने अक्सर लोगों को फिसलते देखा है। इसी महात्मा गांधी के पास में कोई पोजिशनल पावर नहीं थी, मदर टेरेसा के पास कोई पोजिशनल पावर नहीं थी, और लोग जो देख रहे हैं स्वामी विवेकानंद या नेल्सन मंडेला, इनके पास कोई पावर नहीं थी। इंडिया में जब महात्मा गांधी बैरिस्ट्री करके आए थे तो उन्होंने 1915 में आके कहा था फ्रीडम इज आवर बर्थ राइट एंड वी शुड फाइट फॉर इट। तो फ्रीडम हमारी बर्थ राइट थी, हमें पता था, पर हमें वैल्यूज प्रिंसिपल्स के साथ में काम करना चाहिए। एंड दिस इज माई लास्ट स्लाइड एंड टेक अवे ऑफ इट, बी ए लाइफ लॉन्ग स्टूडेंट। जब हम छोटे होते हैं तो हमारे में क्रिएटिविटी होती है, पूछते रहते हैं स्काई ब्लू क्यों है, ओशन ब्लू क्यों है, चिड़िया क्यों उड़ती है, पर जब हम बड़े हो जाते हैं तो हमारे में कहीं ना कहीं वो क्यूरियोसिटी जो है वो बढ़नी शुरू हो जाती है। हम चीजों को एनालाइज करना शुरू कर देते हैं और जज करना शुरू कर देते हैं कि यार ये ऐसे क्यों है, वैसे क्यों है, मैं क्यों कहूँ, ये कहूंगा तो क्या हो जाएगा, वो कहूंगा तो क्या हो जाएगा। और आपकी जो अर्निंग है दैट इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू योर लर्निंग। आई थिंक 25 साल की पढ़ाई के बाद में ये मत सोचो कि आपकी लर्निंग खत्म हो गई। एवरी डे आपको 1 घंटा अपने ऊपर लगाना चाहिए आपकी लर्निंग बढ़ाने के लिए, क्योंकि लाइफ में आपकी स्किल्स और लर्निंग ही काम आएगी आपकी अर्निंग को बढ़ाने के लिए। दूसरा है फॉलो योर पैशन, डू व्हाट यू लाइक बट लव व्हाट यू डू। अब क्या होगा, कॉलेज के बाद आपको प्लेसमेंट हो जाएगी, प्लेसमेंट में भी आपको दिल नहीं लगेगा, कहीं नौकरी लगेगी कहीं नहीं लगेगी, तो थोड़ा सा वेट करके, अभी और पेंडेमिक है इस टाइम पर, तो आई थिंक सो आप अपना जो भी आपकी हॉबी है पैशन है उसको आप फॉलो कर सकते हैं। कोई आर्टिस्ट बनना चाहता है, कोई म्यूजिक चाहता है, कोई फोटोग्राफी करना चाहता है, जो भी आपका पैशन है आप उसको फॉलो करो। और ये मत सोचो कि घर वाले आपको करने नहीं देंगे, घर वाले आपको सपोर्ट करेंगे। मैंने एक प्रेजेंटेशन में किसी से पूछा कि तुमने क्यों नहीं किया, वो कहता है मैं वो आर्टिस्ट बनना चाहता था, पेंटर बनना चाहता था, नहीं बना, नहीं मेरे घर वालों ने रोका। मैंने कहा घर वालों ने जो तेरे को गलत काम बोले थे सारे करने के लिए, तूने किए नहीं किए? मैंने तो सारे किए। अगर हम गलत काम करते हैं जो वो मना करते हैं वो तो कर लेते हैं, पर अच्छा काम अगर हम करना चाहते हैं, अगर हम घर वालों को बता देंगे तो घर वाले उसको सपोर्ट करेंगे। एंड बी योर सेल्फ, डोंट इमिटेट। देखिए, किसी को कॉपी मत करो। आज जो अमिताभ बच्चन है वो अभिषेक बच्चन नहीं बन सकता, आज जो सचिन तेंदुलकर है उसका बेटा वो नहीं बन सकता, आज जो सुनील गावस्कर है उसका बेटा वो नहीं बन सकता। आई थिंक आप अपने आप में एक अनोखी पर्सनैलिटी है, अपनी जिंदगी अपने हिसाब से जिए, कभी किसी को कॉपी मत करिए, क्योंकि कॉपी की कोई वैल्यू नहीं है, ओरिजिनलिटी की वैल्यू है। और एक और चीज मैं आपको बताना चाहता हूँ कि व्हेन यू ग्रो अप डेवलप पीपल अराउंड यू। आज मैं इस तरह के वेबिनार रोज इसलिए करता हूँ, मैं आपको एग्जाम्पल देता हूँ कि मैंने आपको बताया मैं BSc मैंने पास करी, मेरी माँ चाहती थी कि मैं डॉक्टर बनूँ क्योंकि वो बीमार रहती थी, तो दो भाई थे, एक को इंजीनियर एक को डॉक्टर बनना चाहते थे, हम दोनों ही नहीं बने। मैंने वेटरनरी के लिए अप्लाई किया, वहां भी नहीं हुआ। मेरे फादर एयरफोर्स में थे, वो चाहते थे कि मैं एयरफोर्स में जाऊं, मैं वो भी नहीं जा सका। मैंने SSB क्वालिफाई किया, बैंक वैंक सब एग्जाम दिए, सब फेल। उसके बाद में सेल्स की नौकरी मैंने शुरू में पहले जॉब करी, उस टाइम पे कंपनी का नाम था रिचर्डसन हिंदुस्तान लिमिटेड। 1 साल जॉब करी, मेरा हिमाचल और जम्मू कश्मीर हेडक्वार्टर था। 1 साल बाद मैंने रिजाइन कर दिया, 3 महीने में घर पे बैठा। इसीलिए कर दिया क्योंकि मेरे को कोई हैंड होल्ड करने वाला था ही नहीं, मेरा कोई मेंटर था ही नहीं। दुनिया बहुत क्रूअल है जी, आपको कोई सपोर्ट नहीं करेगी। आप जैसे समुद्र के पास में अगर एक मछली थोड़ी सी भी रेता के ऊपर आ जाती है तो मछली को ही अंदर जाना पड़ता है, समुद्र का पानी उसको लेके नहीं जाना पड़ता। तो मेरा ये आपसे रिक्वेस्ट है
और फिर मैंने 3 महीने जब वो घर पे आता उसके बाद जब जॉब जो रुकी लिंक्डइन पे कुछ लोगों ने देखा होगा मेरे को, तो मैंने बजाज इलेक्ट्रिकल्स में करीब करीब 18 साल काम किया और इस कंपनी में पिछले 17 साल से हूँ। तो आई थिंक जब आप ग्रो करते हैं तो डेवलप पीपल अराउंड यू। मैंने पहले कहा आपकी पीपल स्किल्स बहुत इंपॉर्टेंट है, अगर आपकी पीपल स्किल्स अच्छी होंगी तभी लाइफ में आपको लोग रिस्पेक्ट करेंगे। देखिए आपको लोग रिस्पेक्ट दो ही वजह से करते हैं, एक आपकी पोजीशन की वजह से, एक आपके बिहेवियर की वजह से। द फर्स्ट वन इज टेम्परेरी, द सेकंड वन इज परमानेंट। आपकी सीट गई और आपको जो है रिस्पेक्ट जानी बंद हो जाती है, और अगर आपका बिहेवियर अच्छा है तो लोग आज भी जो है जो अच्छे लोग हैं उनको आज भी लोग जानते हैं कि भाई वो चाहे पॉलिटिक्स में भी, चाहे हमारे पास प्रेसिडेंट रहे हैं अब्दुल कलाम जी हैं, उनको आज भी लोग सही ढंग से रिस्पेक्ट करते हैं क्योंकि उन्होंने अपने लोगों, लास्ट में उनकी डेथ होते होते भी उन्होंने जो है वो लेक्चर दे रहे थे कहीं गुवाहाटी में कहीं पे भी, उन्होंने बच्चों को जो है वो ऊंचे। और एक और चीज भी, ए गुड स्टोरी टेलर। मैं इसलिए कहता हूँ क्योंकि स्टोरी एक्चुअली सेल्स एंड फैक्ट ओनली टेल्स। आपको जो है फैक्ट जो है खाली रह जाएगा आपका किताबों में, कागजों में, टेक्स्ट में, पर जो स्टोरी है वो बिकती है। आप देखो क्रोकोडाइल की स्टोरी जो है वो आपको याद है, मॉन्की एंड कैप की स्टोरी याद है आपको, हेयर एंड टोटाइस की स्टोरी याद है, थ्रस्टी क्रो की स्टोरी याद है, पर मैं अगर आपसे पूछूं आर्किमिडीज प्रिंसिपल या पाइथागोरस की थ्योरम वो आपको याद नहीं होगी। आई थिंक स्टोरी अगर आपको आती है तो कनेक्ट हो जाती है। आज भी स्टोरीज जो पिक्चर्स क्यों बिकती हैं या आज भी नेटफ्लिक्स पे क्यों शोज चल रहे हैं, दे आर बेसिकली स्टोरीज। और एंड में आते आते मैं कहूंगा, कहते हैं जिंदगी सभी के लिए एक हसीन किताब है, फर्क सिर्फ इतना है कि कोई हर पन्ने को दिल से पढ़ रहा है। मैं रिपीट करता हूँ, जिंदगी सभी के लिए एक हसीन किताब है, फर्क सिर्फ इतना है कि कोई हर पन्ने को दिल से पढ़ रहा है और कोई किसी का दिल रखने के लिए पन्ने पलट रहा है। हर पल में प्यार है, हर लम्हे में खुशी है, जी लो तो जिंदगी है और खो दो तो यादें हैं। तो आई थिंक मेरा यही है कि लाइफ में आप जो भी आपने पढ़ाई कर ली उसका उतना इंपॉर्टेंस 15% ही रहता है। पीपल मैनेजमेंट एट द हायर लेवल विल मेक द डिफरेंस विद यू। सो आई थिंक व्हाटएवर यू हैव लर्नड इज इनफ फॉर यू टू सरवाइव इन द थिंग, बट आपकी ग्रोथ जो है उस पर डिपेंड करती है कि आपकी पीपल मैनेजमेंट स्किल डेवलपमेंट और लर्निंग आप रोज रोज कितनी लेते हैं। So before moving any further, I would like to thank you on behalf of all of our students to give us this larger than life advices that you've given. Extremely practical, and I would say each and every second that we were listening to you, we could learn something or the other. Highly delighted. We can move further, sir, with some questions. Our students are very motivated and they're sending lots of questions. I'll start with the first one. With the country coming to a new normal, changes in the corporate are very clear and distinctive. So how can the individual get trained to acquire required leadership skills to face these situations? You see, this is a very right question at this point of time. Let me just tell you a few points that you will have to build your skill set. Agar aap dekho hathi, ghoda, machli aur saanp ko bolo ki aap ped pe chado, to nahi chad sakte. बिल्ली चढ़ सकती है खाली, मछली नहीं चढ़ती। हर किसी का स्किल सेट डिफरेंट होता है। तो आपको, आप किस में अच्छे हैं, आप अगर सेल्स में अच्छे हैं तो सेल्स में जाओ, फाइनेंस में अच्छे हैं तो फाइनेंस में जाओ, कोडिंग में अच्छे हैं तो कोडिंग में जाओ। आप अपनी स्ट्रेंथ तो देखिए क्या है। दूसरा क्या है, हैव रियलिस्टिक एक्सपेक्टेशन। देखिए हर कोई माँ बाप जो है ना बच्चे को जो है वो IIT में भेजना चाहता है। 10,000 सीटें होती है IIT की और उसमें 10 लाख बच्चे अप्लाई करते हैं। तो रियलिस्टिक गोल अप्लाई करो। देखो मेरे को पता है कि अगर मेरे 58% मार्क्स है, मैं हर जगह फेल हो रहा हूँ, तो मेरे को पता था मेरे को सेल्स में ही आना। तो आई थिंक हर किसी को, मैं सोचूं कि नहीं मेरे को IAS क्वालिफाई करना और मैं 5-6 साल बैठ के उसको पढ़ता रहूं, कोई फायदा नहीं। दूसरा क्या है कि इस पेंडेमिक सिचुएशन में आपको डेप्थ ऑफ प्रोफेशनल नेटवर्क मैटर करता है कि आपका जो प्रोफेशनल नेटवर्क है वो कितना बड़ा है, उसको बढ़ाते रहो। देखिए आज आप ये देखिए कि अगर आप 100 आदमियों को जानते हैं तो आपको हेल्प करने वाले शायद 2 या 4 ही होंगे, बाकी सब हेलो फ्रेंड्स होंगे। तो आपको देखना चाहिए कि आप प्रोफेशनल नेटवर्क आप बढ़ाते रहो, जितना भी बढ़ाते रहो, ताकि कोई भी आदमी आपको किसी भी टाइम पर हेल्प कर सकता है, काम कर सकता है। उस हिसाब से मैं लिंक्डइन पे सभी को इनवाइट कर लेता हूँ, क्योंकि मेरे को लगता है कि यार अगर मैं किसी एक की भी हेल्प कर सकूं तो मेरे लिए वो शायद वो तो याद रखेगा जिंदगी में, मैं कुछ शायद वो पता लगे कि नहीं वो क्या होगा क्या नहीं होगा। जैसे डॉक्टर जब पेशेंट की
सेवा करते हैं तो उनको कोई उसमें एक्सपेक्टेशन नहीं होती कि क्या चाहते हैं क्या नहीं चाहते. तो आप ये प्रोफेशनल नेटवर्क का है एंड डू सेल्फ इंट्रोस्पेक्शन. मैं एक बार आनंद मिंद्रा का सुन रहा था, उन्होंने हार्वर्ड बिजनेस स्कूल से पढ़ा है, तो उन्होंने कहा था, मैं HBS को एक्सप्लेन करता हूँ, पहले होती है हमें ह्यूमिलिटी होनी चाहिए, डाउन टू अर्थ होना चाहिए. ह्यूमिलिटी इज इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू द कॉलेज फ्रॉम वेयर यू आर पास्ट. अगर आप IIT और IIM से होते तो शायद आप में ह्यूमिलिटी उतनी नहीं होती. फॉर्चुनेटली आप उस इंस्टीट्यूट से हैं जहां पर आपको वैल्यूज प्रिंसिपल्स और चीजें धरती से जोड़ के सिखाई जा रही है. तो आप ह्यूमिलिटी रखो, ब्रेविटी रखो, कम बोलो पर कंटेंट अच्छा होना चाहिए. $100 जो है उसका नोट का साइज जो है अपने ₹100 से छोटा है पर उसका इम्पैक्ट बहुत बड़ा है क्योंकि उसमें अंदर कंटेंट अच्छा था. और तीसरा HBS, एस इज सेल्फ अवेयरनेस. आज हमारे को करीब करीब ये 90 दिनों में मौका मिल गया अपने आप से बात करने का कि हम हैं क्या, हम हैं क्या, हमारे में क्या स्ट्रेंथ है और हम किस बात से अपनी जो एक्सपेक्टेशन बढ़ाए जा रहे हैं कि मेरे को ये करना चाहिए. नो वॉट यू वॉन्ट, आपको पता होना चाहिए कि आपकी चाहत क्या है. और आज की डेट में पेंडेमिक ने ये सिखा दिया कि लेस इज इनफ. आप कम के साथ में भी बहुत कुछ कर सकते हैं अगर आपको उन चीजों को, जैसे मैंने एक्सेप्टेंस और नॉन एक्सेप्टेंस की बात करी थी शुरू में, कि अगर आपका माइंड उन चीजों को एक्सेप्ट कर लेता है. देखिए हम अनसर्टेनिटी में जी रहे हैं और दुनिया हमारे लिए नहीं बनी, हम दुनिया पे आए हैं तो परफेक्शन नहीं मिलेगी हमारे को. और वर्ल्ड बहुत क्रूअल है, मैंने आपको बताया, वो कहीं ना कहीं आपको कुछ चीजों में छोड़ता नहीं है. और प्रैक्टिकल एप्लीकेशन ऑफ प्रॉब्लम सॉल्विंग कंसेप्ट होना चाहिए आपका, रादर देन आपको थ्योरी आती हो. तो आई थिंक आपको जब आप इंटरव्यू पे जाते हैं तो आपको प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस होना चाहिए. मेरे को एक एग्जांपल याद है, XLRI में एक डीन थे तो IIM बैंगलोर में गए थे, तो उन्होंने पूछा कि कैन वी आस्क थ्री डिफिकल्ट क्वेश्चन और थ्री सिंपल क्वेश्चन और वन डिफिकल्ट क्वेश्चन. तो उसने कहा नहीं, वन डिफिकल्ट क्वेश्चन मेरे से आप पूछ लीजिए. उन्होंने पूछा ये क्यों पूछे, बोले कि जो तुम सिंपल क्वेश्चन कह रहे हो मेरे लिए डिफिकल्ट हो सकता है. तो उन्होंने क्वेश्चन किया कि चिकन कैम फर्स्ट और एग कैम फर्स्ट, तो उन्होंने कहा चिकन कैम फर्स्ट. तो उन्होंने कहा एक्सप्लेन व्हाई, उन्होंने कहा यू सेड ओनली वन डिफिकल्ट क्वेश्चन सो आई हैव ऑलरेडी आंसर्ड. तो कहीं ना कहीं जो आपका क्रिएटिविटी जो होती है ना, वो कॉमन सेंस, वो आपको याद रखनी आनी चाहिए कि आप उस सिचुएशन को हैंडल कैसे कर रहे हैं, रादर देन कि आप वो थ्योरी को एग्जांपल करना शुरू करें. जो इंटरव्यू ले रहा है ना, शायद उसको भी याद नहीं है जो उसने इंजीनियरिंग 20-30 साल पहले करी थी. वो तो वो देखता है कि आप में बेसिकली एनर्जी क्या है, एंथुसियाज्म क्या है और आप ऑर्गेनाइजेशन में कुछ कितनी वैल्यू ऐड कर सकते हैं. वो स्किल सेट अगर आप में होगा तभी आप. अब हम कभी किसी बच्चे को रिजेक्ट नहीं करते. मैं कॉलेज में जाता हूँ लेने के लिए, मैं कहता हूँ नहीं, हमारे साथ में कंपैटिबिलिटी नहीं बन रही, आपका स्किल सेट बाकी किसी और फील्ड के लिए अच्छा होगा तो आप उसमें ट्राई कर लीजिए, कोई दिक्कत. So the next question is, our students want to know what kind of leadership values Havells India Limited believes in and how is it different from other organizations? You see, the culture is the main differentiation between any organization to grow. There is a book of Jim Collins, Good to Great. There are few companies, those who are great companies. Many companies are good because the biggest enemy of the great is good. And values and principle, I have shared with you some of the religious, some of the political or some of the Mother Teresa also, she did a noble job. So there are many things, but one thing which I would say to it, that you should be very transparent and you should be very quick in taking decision. You should think big also and act fast. Thinking big se kuch nahi hota, jo cheez aap kabhi sochte ho, वो जरूरी नहीं कि वो हो सकती है पूरी, पर कुछ जो चीजें हुई हैं कहीं, वो चीजें किसी ना किसी ने तो सोची होंगी. तो आई थिंक आपको बड़ा सोचना चाहिए और ऑनेस्ट ट्रांसपेरेंसी रखनी चाहिए. वो चीजें ही आपको बड़ा करेंगी. कल्चर ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है. जैसे हम पहले कभी किसी के घर में शादी के लिए रिश्ता लेके जाते थे तो ये देखा जाता था कि खानदान कैसा है. लड़की सुंदर तो सबको ही नहीं हो सकती है ना, अब जो है तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से ऐसे ही देखा जाता है कि ऑर्गेनाइजेशन में कल्चर वैल्यूज कैसी हैं. तो उसी जैसे आज टाटा ऑर्गेनाइजेशन है तो लोग कहते हैं कि टाटा का कल्चर अच्छा है. तो उस तरह से वैल्यूज प्रिंसिपल अगर आपकी अच्छी हैं और आप बहुत ट्रांसपेरेंट हैं तो आपको देखो इम्पार्शियल है तो बहुत अच्छी बात है. फौज में देखिए आप कल्चर कैसे होता है. फौज में आदमी जो है अपनी जान भी देता है पर उसको ये पता होता है इम्पार्शियल है, सबके लिए एक ही तरह का एटमोसफियर है, सबके लिए एक तरह की कंडीशन है और सबको उसी में काम करना है. तो आई थिंक आप ट्रांसपेरेंट रहे, ऑनेस्ट रहे, सिंसियर रहे तो ऑर्गेनाइजेशन जो है ग्रो करती है और पार्टिसिपेटिव होने चाहिए. और एक और चीज, यू शुड नॉट हैव ए ईगो ऑफ लर्निंग फ्रॉम योर जूनियर.
अगर आपको जूनियर को कुछ चीज अच्छी आती है तो आप उसे सीखने को आप में ईगो नहीं होनी चाहिए कि नहीं नहीं वो तो मेरा जूनियर है वो मेरे को क्या सिखा सकता है. That openness to learn should always be there. From your juniors. Yes. Sir, how is Havells participating in the Make in India initiative? In one line, just let me just tell you, our 93% of products in the 10,000 crore sale are made in our own factories. Right. So there are only few products, 7% of the products, which we are forceful to buy from the other countries, not only from China. We buy from Japan and the other countries also. But our endeavor is to make maximum even 100% within our own factories in coming times. Sir, you are a great leader yourself, but students want to know that who is your favorite leader and what has been your mantra for success in your career? Very good, relevant question for my side also. Let me just tell you, I started my career in 1980 and I've been working for the last 40 years. I've done BSc, then right from the BSc, I had to go in for the job because my father retired at that point of time. And my father currently is 99 year old and he's healthy at this point of time also because of simple living. So in 80, I started my career. And from 80 to 95, I worked like an ordinary salesperson. Didn't know how to grow in the life. Then in 95, I attended a course of Shiv Khera. And that turned my life. And there I learned how to share failure. If you hear Shiv Khera or if you go through his videos, he first shared his failure that I failed in 10th class and I was a second divisioner. He went to US. So he was my first role model. And then later on, I realized that you should not have one role model. You should adopt different good things from different people. Like if you can get some good thing from Warren Buffett or Steve Jobs, you see the video of Steve Jobs, you get motivated. So you look at Anand Mindra, you get motivated. So you should not have one role model. You should get all good things from any good thing. And today, fortunately, in your mobile, you can go and view anything which you want to view. And one advice to all of you is that you should spend 1 hour every day on your learning to upskill your knowledge. Right, which is very important, very, very important. So the next question is that you mentioned we all should think about overall development, not just professional life, but culturally, spiritually, personally. So students want to know that how do you maintain your work-life balance and being a president of such a huge organization, such a big organization, how do you manage everything around you? And शिव कह रहा है एट द एंड आस्क वन सेकंड तो हम चुप रहते हैं हमें पता नहीं लगता कौन इंपॉर्टेंट है तो बाद में लगता है फैमिली तो वो एक और क्वेश्चन पूछता है कि हु इज द मोस्ट नेग्लेक्टेड वन इन द लाइफ आंसर सेम निकलता है फैमिली तो आई थिंक मोस्ट ऑफ द पीपल जैसे मैंने कहा कि करियर ग्रोथ के चक्कर में वो फैमिली हेल्थ और रिलेशनशिप को पीछे छोड़ जाते हैं कहते हैं नहीं मैं 16 घंटे काम कर रहा हूँ आप अभी मेरे को छेड़ो मत आपको पता नहीं है मेरा करियर का क्या है ये क्या है I think work-life balance is बहुत important है और मैं आपको बता दूं आज की डेट में 8 घंटे का काम ऑफिस में आपके पास में है नहीं और इस पेंडेमिक ने ये भी सिखा दिया कि आप घर पे बैठ के भी वो काम कर सकते हो तो आई थिंक वर्क लाइफ बैलेंस बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि अगर आप ऑफिस में परेशान हैं तो घर में आके आप लड़ोगे और अगर आप घर में परेशान हैं तो आप ऑफिस में जाके झगड़ा करोगे तो आई थिंक जो भी चीजें हैं अगर आप घर पे भी बहुत ट्रांसपेरेंट हैं ऑनेस्ट हैं सिंसियर हैं उनको बता दो कि भैया मेरे पास BMW नहीं आ सकती मेरे पास क्लास में स्कूटी नहीं है तो इसी के साथ आपको संतुष्ट रहना पड़ेगा एक्सपेक्टेशन उनको मत बढ़ाओ कि पड़ोसी ने अगर गाड़ी ले ली तो तुम्हारा क्या तुम्हारे को क्या करना है या तुमको 4 मकान लेके क्या करना है आई थिंक एक्सपेक्टेशन भी लो रखनी चाहिए लाइफ में सब कुछ जो है वो अपने हिसाब से मिलता है और कई लोग कहते हैं पोजिशन तो ये पोजिशन लेने के लिए भी मेरे को 40 साल लगे हैं तो ऐसा नहीं कि वो पहले 15 साल तो स्कूटर पे मैंने दिल्ली में धक्के खाए हुए हैं तो ऐसा नहीं होता कि पहले साल में ही उसको सब चीजें मिल जाती हैं आप सब लोग फॉर्चुनेट हो कि आपको शुरू में ही 4-व्हीलर मिल रहा है राधर देन द 2-व्हीलर
और आप एक अच्छे कंफर्टेबल में एयर कंडीशनल माहौल में रहे हो। हम सब लोगों ने लैंप में और विदाउट टेलीविजन भी, विदाउट टेलीफोन भी पढ़ाई करी है, ये काम किए हुए हैं। आजकल के बच्चे को सब चीजें जो है वो सीट पे मिलती हैं। इसलिए मैं कहता हूँ कि हमारी पेरेंटिंग भी गलत होती जा रही है कि हम उनको टाइम से पहले सब चीजें देते जा रहे हैं और जब उनको नहीं मिलती तब उनको परेशानी होती है। लड़के को इतना कुछ हम पहले पेपर कर देते हैं कि जब उसकी शादी होती है और वो अलग लड़की के साथ जाके रहता है तो वो फिर वही एक्सपेक्ट करता है कि मेरे को वही ट्रीटमेंट मिलना चाहिए जो मेरे को माँ बहनों से मिला था। वो फिर मिलता नहीं है तो फिर कहीं ना कहीं किटपिट होनी शुरू हो जाती है। तो आई थिंक लाइफ में वर्क लाइफ बैलेंस फैमिली का बहुत इम्पोर्टेंट। So the next question is, how can I prepare myself to start a career with Havells as I look at it as my dream company? देखिए वो हमारा एक रिक्रूटमेंट प्रोसेस है, उसमें वी गो टू द कैंपसेस एंड रिक्रूट पीपल फ्रेश आल्सो एंड एट टाइम्स वी गेट पीपल फ्रॉम द आउटसाइड इंडस्ट्री हैविंग सम वर्किंग एक्सपीरियंस ऑफ 2-3 इयर्स आल्सो। So there are two different ways that we do college recruitment also, and we do take college, we do take student from B category, but we don't go to IIMs to take the people, but we go to the reputed organization like you and other institutes nearby in the Noida, and our experience, like we have taken from Amethi, we have taken from Galgotia, we have taken from BIMTech. And these students have got more aspiration to grow rather than people those who have got the big brands behind them. Right, sir. So what has been the most memorable and encouraging moment of your professional life? Look, a sense of achievement every day gives you a kick to go. You see, who is a healthy person? I say healthy person is a person jiska subah utke ye motivation ho ki usko kaam pe jana hai. चाहे वो नौकरी कर रहा है, चाहे वो दुकान पे जा रहा है, चाहे वो इंडस्ट्री है। अगर उसमें वो क्यूरियोसिटी नहीं है काम करने की, वो डिजायर ही नहीं है उठ के जाने की कहीं, और डायरेक्शन उसकी क्लियर नहीं है जैसे मैंने 4D फिलॉसफी बताई थी, और उसमें डेडिकेशन ही नहीं है किसी काम करने का, उसमें डिसिप्लिन नहीं है तो कुछ भी नहीं हो सकता। तो आई थिंक आपको हेल्दी तब मानना चाहिए जब आपको लगे कि है। और देखिए लाइफ में इट इज ए जर्नी, इट इज नॉट अ फाइनाइट गेम, इट इज एन इनफाइनाइट गेम। आप कोई गेम खेलते हो उसका टाइम पीरियड फिक्स होता है, विनिंग एंड लूजिंग होती है और रूल्स होते हैं गेम में, प्लेयर फिक्स होते हैं, और लाइफ जो है वो इनफाइनाइट गेम है, इसका कोई एंड नहीं है, तो जर्नी है एक तरह से, डेस्टिनेशन नहीं है। वो किसी ने कहा था, अर्ल नाइटिंगेल ने कहा था, प्रोग्रेस इज नथिंग, इज ए प्रोग्रेसिव रियलाइजेशन ऑफ ए वर्दी गोल। इट इज ए प्रोग्रेसिव, इट इज ए जर्नी, इट इज ए रियलाइजेशन। हाउ यू रियलाइज, आपको खुशी किससे मिलती है? आपको खुशी एक पोजीशन से मिलती है, गाड़ी से मिलती है, किससे मिलती है? आपको खुशी मिलना चाहिए कि आपने कुछ काम, एक जेनरोसिटी करी है। आज अगर वो सोनू सूद को, ये लोगों को हेल्प कर रहा है तो उसको उसको खुशी मिल रही है। आपको देखना चाहिए कि आप खुश किससे मिलते हैं। तो आप, मेरे को खुशी से मिलती है कि मैं बच्चों के साथ पार्टिसिपेट करता हूँ, उनको अपना फेलियर सिखाता हूँ कि भैया एक जो ऑर्डिनरी ग्रेजुएट है वो भी उस लेवल तक जा सकता है। आज नरेंद्र मोदी अगर प्राइम मिनिस्टर बन सकते हैं तो आप भी बन सकते हो, कोई आपने कोई कमी नहीं है किसी बात की। तो आई थिंक वो मोटिवेशन आपको रोज सुबह उठ के खुद ही लेना पड़ेगा, अदरवाइज वर्ल्ड में बहुत डिमोटिवेशन ऑलरेडी है। सो अचीवमेंट इज ग्रेजुअल एंड कंटीन्यूअस। यस, इट इज अ जर्नी, इट्स नॉट अ डेस्टिनेशन। श्योर सर। टुडेस लीडरशिप इज रिक्वायर्ड एट एंट्री लेवल टू ड्राइव द बिजनेस। व्हाट बेस्ट एडवाइस वुड यू लाइक टू गिव टू अ यंग प्रोफेशनल टू क्राफ्ट देयर करियर? I'll give you my own example of, I have got two sons. One has done engineering and then done MBA. He went for a government job. He left that government job in 2.5 years. He is now working in a multinational in sales. The other son has done BTech from JP and is working as a computer engineer in Bangalore. You see, I have never been able to tell my own son to do what to do, what not to do. So I have given full freedom to them, and I have rightly said that do what you like. Unless you love the things which you are doing, तो क्या होगा? एक दो साल बाद आपका ना वो यही होगा कि नौकरी में मजा नहीं आ रहा, छोड़ दे, ये दूसरी देखते हैं। I think पहले आप ये decide करो कि आप चाह क्या रहे हो। तो जहाँ आपकी चाहत होगी वहीं आप जाओगे, तो अच्छी बात है। कई आज आप हीरो हीरोइन को देखो तो कई लोगों ने जैसे तापसी पन्नू इंजीनियरिंग करके वो जो है वहां पे गई हुई है,
अभी जो कुछ और इंजीनियर्स हैं जो आज फिल्म इंडस्ट्री में है, तो जरूरी नहीं कि जो इंजीनियरिंग कर लेता वो खाली इंजीनियर ही रह जाता, किसी भी फील्ड में जाता। In what ways do you demonstrate leadership qualities outside the office? Okay, outside the office it is very difficult. You should basically, in one word, let me just tell you, you should be a good human being, and you should remain down to earth. You should not project a false image in front of people. I have seen many people showing false image. अपनी personality को project करते हैं, अंदर से खोखले होते हैं. So I think जो आप original हो वही रहो आप, तो क्या फर्क पड़ता है. वो शाहरुख खान का एक अगर वो हाथ फैला के बोलता है तो आज वो भी उसका डायलॉग जो है वो आज भी उसका जो बॉडी एक्शन है वो मैटर करता है कि वो क्या करता है. आई थिंक अगर आप देखोगे तो शाहरुख खान, सलमान खान, आमिर खान सबकी हाइट उतनी बढ़िया नहीं थी, उनकी हाइट अमिताभ बच्चन जैसी नहीं थी, वो नहीं चूज कर सकते. आई थिंक आप बिल्कुल सिंपल रहो, जो आप ओरिजिनल हो वही रहो, क्योंकि कहीं ना कहीं आपके जो आप हो वो लोगों को नजर आ जाए. वो देखो एक होता है विचार, व्यवहार और संस्कार. Vichar means thinking, vyavahar means behavior. You can pretend good behavior, but sanskar jo aapne andar hai na, ki actual personality hoti hai, person in reality. To aapko simple, down to earth raho, logon ko sab nazar aata hai ki aap. Sir, as you mentioned, it is more about accepting oneself. There's a very relevant question here. As a young professional, how should we deal with people who disagree with us? देखिए मैंने कहा कि आप जब डिसएग्रीमेंट कर रहे हैं कोई आपका, तो जरूरी नहीं कि आपको उसको एग्री करवाना है अपने साथ. आई टेल यू अ वेरी गुड एग्जांपल ऑफ नेल्सन मंडेला. देयर इज अ वीडियो ऑफ नेल्सन मंडेला. नेल्सन मंडेला फादर वाज एन ट्राइबल लीडर, सो ही सेड दैट व्हेनेवर यू वांट टू टेक एनी डिसीजन, मेक पीपल सिट इन टू द सर्कल. किसी को हेड नहीं बनाओ और किसी को डिसीजन पेपर में ना बनाओ. और अगर आप हेड भी हैं तभी भी जब आप लोगों से सलाह ले रहे हो तो किसी से आप एक भी मत करो, आप गर्दन मत हिलाओ, यस आई एग्री विद यू. उससे क्या होगा कि 20 लोग बैठे हैं तो पांचवें नंबर से अगर एग्री कर रहे हैं तो सब लोग ये जानना शुरू कर देते हैं कि ये बॉस जो है ये चाहता है. और जिससे आप एग्री नहीं कर रहे उससे दो या तीन बार जरूर आप पूछिए, आई हैव नॉट अंडरस्टूड व्हाट यू आर ट्राइंग टू से, कैन यू जस्ट एक्सप्लेन मी वंस अगेन. तो वो दूसरे तरीके से शायद आपको समझाना शुरू करेगा, तीसरे तरीके से समझाना शुरू करेगा. आप समझ जाइए, जरूरी नहीं कि आप उससे कन्विंस हो जाइए. और एंड में आपको मौका मिल जाता है कि आप अपना कंक्लूजन बता सकते हैं कि आप किससे, किस बात से एग्री कर रहे हैं और किससे नहीं एग्री कर रहे हैं. तो कभी भी आपको प्रेडिक्टेबल लीडर नहीं होना चाहिए कि आप एग्री कर रहे हो या डिसएग्री कर रहे हो. और जिससे अगर आप डिसएग्री कर रहे हो उसकी डेप्थ में जाके देखो कि वो क्यों, उसका उसका थिंकिंग प्रोसेस क्या है. और कई बार क्या होता है कि जब हम उसकी तरफ से जाके सोचते हैं तो हमें लगता है कि यार इसकी जो सिचुएशन या सर्कमस्टांसेस है वो डिफरेंट थे. मैं आपको एक छोटा एग्जांपल देता हूँ. एक मेले में एक फादर बच्चे को ले गया 4 साल का, उसकी पता नहीं थी. तो बच्चा रो रहा था डिज्नीलैंड में, तो उसको पता नहीं है, वो चॉकलेट दे रहा है, कुछ दे रहा है, तो उसको समझ नहीं आ रही. तो बाद में बाप ने नीचे घुटना टिका के बैठ के देखा तो उसने देखा कि बच्चे को तो कुछ नजर ही नहीं आ रहा, क्योंकि सारे वहां 6-6 फुट के खड़े थे. तो उसकी प्रॉब्लम बच्चे की जो थी कि गोदी में आने की थी, ना कि चॉकलेट लेने की. तो आपको जाके इतना चाहिए कि बच्चे की सिचुएशन वहां क्या प्रॉब्लम है, उसको हाइट की प्रॉब्लम लग रही है. इसीलिए जब हम मेले में बच्चों को लेके आते हैं तो कंधे में बिठाते हैं, क्योंकि उसको देखना है दुनिया में क्या हो रहा है, उसको टॉफी खाने से मजा नहीं आता. राइट सर, वेरी डीप, वेरी इंटरेस्टिंग थॉट. सो दो वी हैव अ लॉट ऑफ क्वेश्चंस स्टिल कमिंग अप, बट ड्यू टू पॉसिटी ऑफ टाइम आई जस्ट प्रेजेंट द लास्ट वन टू यू. So the student wants to know that how do you motivate or approach an employee who is not motivated? You see, Garima, I cannot motivate anyone. I can only inspire the person to motivate himself. देखो आप घोड़े को पानी तक लेके जा सकते हो, पिला नहीं सकते. तो मैं motivation का word ही गलत है. Motivation you have to generate motivation. It is like a power plant. पावर प्लांट या गाड़ी है तो क्या है, उसको आपको ड्राइव करना पड़ता है, तो आपको इंस्पायर करना पड़ता है उसको खुद मोटिवेट करने के लिए. तो आई थिंक इस तरह की मीटिंग लोगों में कुछ कुछ एग्जांपल से कुछ ना कुछ इंस्पिरेशन हो जाती है, तब तो वो लोग अपने आप को मोटिवेट अपने आप को करते हैं.
मैंने शिवखेड़ा का प्रोग्राम 95 में अटेंड किया था, उसके बाद मैं रोज अपने आप को इंस्पायर करता हूँ कि नहीं, मेरे को कुछ अलग करना है, मेरे को भगवान ने जन्म दिया है हर रोज के लिए, मेरे को एक बर्थ दिया है इस धरती पे आने के लिए, तो मेरे को रीजन तो पता होना चाहिए कि मैं आया क्यों हूँ। खाने पीने के लिए तो जानवर भी आते हैं चले जाते हैं, कर्म हम इंसान के जन्म में कर सकते हैं, और ये भी मैं इसलिए वेबिनार करता हूँ ताकि लोगों में अगर कहीं कुछ इम्पैक्ट पड़ जाए तो वो फायदा है। मेरे को कोई मॉनेटरी बेनिफिट इसमें नहीं मिलता, ना ही कोई मेरे को और इसमें कोई मेरे को नेम फेम और मनी की कोई उसमें कोई नेसेसिटी नहीं है। आई थिंक अगर आई एम ऑन द लिंक्डइन, इफ एनीवन वांट्स टू गेट अटैच टू मी ऑन द लिंक्डइन कैन गेट इट, एंड आई एम ऑन द यूट्यूब ऑल्सो, अबाउट अ चैनल अनिल बसीन टॉक्स, इफ एनीवन कैन गो वांट टू गो एंड सी द अदर वीडियोस ऑफ माइन कैन गो एंड सब्सक्राइब द चैनल एज पर देयर। Surely, sir. I'm sure a lot of our students are behind your back now. So it was indeed a very resourceful session for our students. I'm sure that they have learned various real life skills from you, and they're going to apply them both personally and professionally. On behalf of the entire AG family, the directors, faculty members, and the students, I extend a very warm vote of thanks to you for gracing us with your presence today, sir. Thank you so much. Thank you, Garima. You are very charming and the very Thank you so much, sir. Indeed, a pleasure. Thank you, everyone. Thank you very much. Thank you, sir.